अगर आपके लैपटॉप का फैन बहुत स्पीड चल रहा है, आवाज़ कर रहा है, बैटरी का चार्ज नहीं आ रहा है, तो आपको यह प्रोसेस बहुत ज़रूरी है करना, ताकि इसे करने के बाद आपका फैन ठीक हो जाएगा। तो चलिए आप कर लेते हैं। बैटरी का भी चार्ज बहुत कम खींचेगा। आपको सर्च पर चले आना है। सर्च पर जाने के बाद इसको सर्च करना है कंट्रोल पैनल। कंट्रोल पैनल जैसे सर्च करेंगे ऊपर दिखाई देगा, इसको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद इस तरह का खुलेगा। यहाँ आपका स्मॉल आइकन होगा तो इसको लार्ज आइकन कर लेना है। लार्ज आइकन करने के बाद आपको इस तरह का ओपन होगा। आपको यहाँ सेलेक्ट कर लेना है पावर ऑप्शन, इसको ओपन कर लेना है। जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं तो इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। आपको बैलेंस पर आकर यहाँ चेंज प्लान सेटिंग पर क्लिक कर देना है। इस पर सिलेक्ट करने के बाद इस तरह का ओपन होगा। ओपन होने के बाद यहाँ चेंज एडवांस पावर सेटिंग, इसको पर क्लिक करना है। जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं तो इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। बैलेंस एक्टिवेट, तो आपको नीचे आ जाना है या प्रोसेसर पावर मैनेजमेंट, इस पर 2 बार क्लिक करना है। जैसे ही 2 बार क्लिक करते हैं तो मैक्सिमम प्रोसेसर स्टेट और मिनिमम प्रोसेसर स्टेट दिखाई देगा। तो आपको क्या करना है, मैक्सिमम प्रोसेसर स्टेट पर 2 बार क्लिक कर देना है। जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं तो ऑन बैटरी 100% दिखाएगा, प्लग्ड इन 100% दिखाई देगा। तो आपको एन बैटरी पर क्लिक कर देना है। इसको अगर लैपटॉप में गेम हम खेलते हैं तो आपको 100% रहने देना है। अगर गूगल, यूट्यूब, क्रोम या एक्सेल यूज़ करते हैं तो इसको 60% कर देना है। तो इसको 60% कर देते हैं। वैसे ही नीचे प्लग इन को 60% कर देना है। इसको 60% करने के बाद आपको यहाँ ओके पर क्लिक कर देना है। ओके पर क्लिक करने के बाद आपको इसको रीस्टोर कर देना है। जैसे रीस्टोर करेंगे तो आपका फैन का आवाज़ कम हो जाएगा, स्लो चलेगा, बैटरी का भी कम खपत होगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो। देखने के लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें।